हेलो बच्चों, ये देखो कितना सारा खिलौना। एरोप्लेन, डंपर गाड़ी, ऑटो रिक्शा, वाह। ये बाइक भी है, जेसीबी गाड़ी है। अरे बच्चों कहाँ गया सारे खिलौने, कहाँ गायब हो गए। चलो चलो खोजते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ है। अरे बच्चों ये देखो, इस मिट्टी में सारे खिलौने ने छुपे हुए हैं। चलो बच्चों सबको एक एक करके बाहर निकालते हैं। वो ये देखो बच्चों, ये क्या है। ये देखो येलो कलर और ग्रीन कलर के कुछ दिख रहा है बच्चों। चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं और देखते हैं कौन सा खिलौना है। वाह, ये देखो बच्चों, ये तो ऑटो रिक्शा है। वाह, ये देखो, ये तो एरोप्लेन है। वाह, इसको टोचन करके ले चलेगा एरोप्लेन। चलो एरोप्लेन तुम ले चलो और रैम को पार करो। चलो ले चलो। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो पार कर गया एरोप्लेन, बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों, कितना सारा अभी खिलौना छुपा हुआ है। ओ नो नो नो, ये क्या है बच्चों, ये देखो रेड कलर के कुछ दिख रहा है बच्चों। चलो इस मिट्टी को हटाते हैं और बाहर निकलते हैं। वाह अमेजिंग, ये देखो बच्चों, ये क्या है। ये तो ट्रेन गाड़ी है। चलो इसे ले चलते हैं, रोड से रैम को पार करते हैं, देखते हैं पार कर पाता है कि नहीं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौना के ढूंढते हैं, देखते हैं कौन सा खिलौना कहाँ छुपा हुआ है। ओ नो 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 नो, ये क्या है बच्चों, ये देखो, ये तो एरोप्लेन है। वाह, ये देखो सच में एरोप्लेन है। चलो बच्चों इसे ले चलते हैं, रोड से रैम को पार करते हैं, देखते हैं पार कर पाता है कि नहीं। चलो बच्चों देखते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, एरोप्लेन ने तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। चलो बच्चे और भी खिलौने के ढूंढते हैं। ये देखो सारे खिलौने इसमें छुपे हुए हैं। वाह बच्चों, ये क्या है, ये देखो इतना बड़ा है। चलो बच्चों निकालते हैं इसे, देखते हैं कौन सा खिलौना है। चलो इस मिट्टी को पहले हटाते हैं बाहर और निकालते हैं इसे, देखते हैं कौन सा खिलौना है। वाह, ये तो डंपर गाड़ी लग रहा है बच्चों। चलो इसे बाहर निकालते हैं। वाह, ये देखो, इसमें कितना सारा एनिमल्स है और गाड़ी भी है। वाह, गाय, हाथी राजा, जंगल के राजा, शेर भी है। वाह, ये देखो बेबी भी छुपा हुआ है इसमें तो। अरे बेबी, तुम उसमें क्या कर रहे हो। चलो चलो इस पे बैठो और चलो तुमको ले चलते हैं और रैम को पार करते हैं। चलो ले चलते हैं बच्चों, बहुत मजा आएगा। अरे वाह, ये तो पार कर गया डंपर गाड़ी ने, बहुत बढ़िया। चलो बच्चों और भी खिलौने के ढूंढते। ये देखो कितना सारा खिलौना छिपा हुआ है ना। वाह, ये देखो बच्चों, ये क्या है। चलो चलो इस मिट्टी को हटाते हैं, बाहर निकालते हैं। वाह, फॉर्च्यूनर कार, ये देखो मिल गया। वाह, ट्रैक्टर भी मिल गया। चलो टोचन करके ले चलते हैं, इस रैम को पार करते हैं। अरे वाह, ये देखो, ये तो पार कर गया, बहुत बढ़िया। ये देखो सारे खिलौने पार कर चुके रैम को, बहुत बढ़िया। ये देखो डंपर गाड़ी, इसमें कितना सारा खिलौना है ना। चलो इसे क्लीन कर देते हैं। वाह, ये देखो बाइक भी है, जंगल के राजा शेर भी है। वाह, ये देखो ऑटो रिक्शा, एरोप्लेन। वाह, ये देखो इसे भी क्लीन कर देते हैं, बहुत बढ़िया। देखो कितना सारा खिलौना है ना। ये देखो एरोप्लेन है, कितना बड़ा है ना। वाह, ये देखो ट्रैक्टर पे हल्क मैन बैठा हुआ है। वाह, बहुत बढ़िया। चलिए इसे रख देते हैं। वाह, ये देखो बेबी का तो पैर टूट गया है।